भाई लोग आज हम जा रहे हैं X1 कार्बन लेनोवो 6 जनरेशन वाले का मदरबोर्ड स्वैप करने के लिए। तो अपने पास एक लैपटॉप है जिसमें मदरबोर्ड दूसरा लगा देंगे तो वो लैपटॉप रेडी हो जाएगा हमारा यूज़ करने के लिए बढ़िया से। तो वीडियो है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आप भी घर बैठे, जैसे अगर आपके कभी लैपटॉप में इन फ्यूचर में ख़राबी हो जाती है तो आप ऑनलाइन मंगवा के मदरबोर्ड आप खुद भी उसको लगा पाएंगे। कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है इसके पीछे, कोई बहुत बड़ा हुआ नहीं है। आपको एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए और एक मदरबोर्ड बस, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। खोलना बंद करना तो मैं आपको बता ही दूंगा, आप कर लोगे बड़े आराम से। ठीक है फिर, हैं चालू करते हैं, देखते रहना, फॉलो करते जाना, मज़ा आ जाएगा। और अगर अच्छा लगता है तो यार भाई शेयर करो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। मैं आपको बताता रहूँगा, वैसे भी मैं बताऊँगा ही खैर, पर अच्छा लगता है थोड़ा सा ना, लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा लगता है। बताओ प्लीज़। चलो शुरू करते हैं वीडियो, है ना। बाय बाय।